छींक के दिखाओ। दवाई। छींको। जुकाम कैसे, आपको जुकाम कैसे लगता है? छींको, पहले छींक के दिखाओ एक बार और। आपको बुखार है? दवाई दिखाओ। दवाई पी के। ये मम्मी को क्या हो गया? ये हाँ, मम्मी को क्या हो गया? ये ये तो आपकी दवाई है, मम्मी कैसे खा लेगी? मम्मी को दवाई चाहिए। मम्मी को दवाई चाहिए, तो मम्मी को क्या हो गया? ये तो कूड़ा है। ये है मम्मी की दवाई। इसके अंदर दवाई कहाँ है फिर? पर मम्मी को हो क्या गया आपकी? ये मम्मी की है। दिखाओ। ये मम्मी की दवाई है? हाँ। किस चीज़ की दवाई है? ये अन्ना की दवाई है। तो ये मम्मी की किस चीज़ की दवाई है? मम्मी को ऐसा क्या हो गया? ये ले लो आप। मैंने दवाई खा ली है। पहले बताओ मम्मी को क्या हुआ? मैंने दवाई खाई है। मम्मी को क्या हो गया आपकी? थोड़ा सा। थोड़ा। ये आ गया। ऐसे दवाई कौन खाता है यार? हद हो गई। एक तो बनानी चाहिए। बनाना जैसी खुशबू आ रही है? नो, दिस इज ऑरेंज। देखो ऑरेंज कलर की है वो। आपको ये बनाना जैसी क्यों लग रही है? अच्छी लग रही है मुझे। अच्छी लग रही है? जो अच्छा होता है ना उसको सब कुछ अच्छा लगता है। अच्छा मुझे। ऐना क्यूट सी है ना, तो ऐना को सब क्यूट लगते हैं ना। इतनी आफत क्यों आ रही कि ये दवाई की बोतल से ही दवाई खानी शुरू कर दी? मैं सारी दवाई खा दूं? क्यों? खाऊं? नहीं, क्यों? आपको क्या हो गया जो आप दवाई खा रहे हो? जो दवाई खाऊंगी। आपको हो क्या गया? बुखार है या जुकाम है? जुकाम। गरम हो गया। ओ, गरम हो गया? हाँ? दिखाना जरा, थर्मामीटर पे नापो अपना बुखार, कितना बुखार है? कितना है? धूप लग गई। धूप लग गई? हाँ? इस रात को धूप कहाँ से लग रही? रात के 10 बज रहे। हाँ? दवाई तो छोड़ दे, खाने की चीज़ तो ठीक है ना, ये दवाई है, इसे ऐसे नहीं खाते। हाँ, कैसे खाते? इसको खाते हैं टाइम टू टाइम। यम्मी। ऑरेंज कलर। ऑरेंज कलर, और टेस्ट कैसा है? थोड़ा मेरा पैर है। इसका टेस्ट कैसा है दवाई का? ऑरेंज। आप कहाँ से लेके आए ये दवाई? मुझे खांसी लगी है, ऐसे मैं ऑरेंज खा रही हूँ। तो कैसे हो रही है? खांसी करके दिखाओ, और छींक करके दिखाओ। स्नीजू बोलो, स्नीजू। छींको तो जरा, छींको। झूठ बोल रहे हो। ये काटा है। झूठ। ये काटा है। आप तो बंदर जैसे लग रहे हो। क्या आप बंदर हो क्या? नहीं। आप नहीं, यहाँ देखो, आप बंदर लग रहे हो मुझे। इधर बात करो ना, बंदर हो आप। ओके, व्हाट इज योर नेम? योर नेम इज मंकी। हाय मंकी। देखो, एक बंदर ना दवाई खा रहा है। हेलो बंदर। हेलो बंदर। बंदर तुम कैसे हो? हाय बंदर। अच्छा।